हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग एंड वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग और प्रॉब्ली होम व्लॉग। आज है सोमवार का दिन और मैं हूँ छुट्टी पर। चाह साड़ी तत्ती तत्ती बन के तैयार हो रही है। नाल ਆਪਾਂ ਖਾਵਾਂਗੇ शायद पराठा। ਇੱਥੇ ਕਿੱਥੇ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ? लेट मी सी किस चीज़ का पराठा आज ਆਪਾਂ ਖਾਣ वाले। पनीर परोठा, वेरी नाइस। तो आज वैसे तो सोमवार है, छुट्टी का दिन है। छुट्टी का दिन नहीं है, छुट्टी पे हूँ मैं। और इट्स नॉट इंटेंशनल, ऐसे छुट्टी ली नहीं गई, छुट्टी मुझे दी गई है बिकॉज वी हैव टू फिनिश योर लीव्स यू नो बाय एंड ऑफ द ईयर एंड ऑल, ताकि कैरी ओवर में ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं हो। सो एनी हाउ आज अब क्योंकि छुट्टी पर हैं तो आज हम जाने वाले हैं इस महाराज का हियरिंग टेस्ट कराने। इसको वैसे तो सुनता है, हमें पता है, वी कैन सी, बट यू नो साइंटिफिकली प्रूव करना है इस बात को कि इसको सुनता है। और इसका सिर्फ यही मतलब है, वीडियो में कहीं भी जब मैं इसका यूज करूंगा, इसका मतलब शिवा का। हाँ जी, फाइनली हम लोग निकल रहे हैं। सो गए थे यार, मैं और शिवा हम दोनों सो गए। हम दोनों को थोड़ी थोड़ी नींद आ गई थी। अब निकल रहे हैं यार हियरिंग टेस्ट करा के। बस अब गाड़ी की दिक्कतें हमें नज़र आती हैं। इसमें कैसे सेटल होगा बच्चा, सब आगे से घुसना पड़ता है। पहले मोटा घुसेगा, फिर शिवा घुसेगा, फिर मैं इनकी सीट बंद करूँगा, डोर बंद करूँगा, और फिर मैं उधर जाके बैठेगा। ये मोटे की पोजीशन परमानेंटली चेंज हो गई है। पहले मोटा यहाँ बैठता था, अब यहाँ सिर्फ एक बैग ही रहता है। मोटा सा पीछे बैठते हैं। बैग ये सीट अब बैगवती की हो गई है एकदम। हाँ जी, अरे यार पूरा दिन लग गया यार, 4 घंटे लग गए। 12 बजे निकले थे, 4 बजने में 10 मिनट है। कैसे नींद आ रही है एक हियरिंग टेस्ट के चक्कर में भाई साहब बहुत लंबा प्रोसेस। थक गए भाई, थक गए। अब पूरा दिन निकल गया, क्या व्लॉग करे बाद में इसमें, बताओ क्या ही बता दे तुमको। ऐसे समय निकल जाता है हमारा। One nap later. भाई साहब घर पे आके जो नींद आई ना, और जो इसने लेने नहीं दी हमको, ये वहाँ जो पड़ा है। जब हम सो रहे थे तब इसको जगना था, और जब हम जग रहे हैं तब इसको सोना है। आदमी सही नहीं। एनीवेज थोड़ी बहुत नींद ले ली, पर फिर भी जैसे तैसे करके। पर थकान हो गई भाई आज तो, पता नहीं कैसे 4 घंटे में बहुत थकान हो गई। अब शाम की चाय पी रहे हैं, एकदम ऐसे धीरे धीरे बात करके पी सकते हैं चाय भी, क्योंकि साहब ज़्यादा सो रहे हैं अभी। और आज काफ़ी समय बाद कुछ स्पाइसी एंड क्रंची बन रहा है घर पे। पकोड़े पकोड़े ब्रेड पकोड़े चाय के साथ। क्या मोटे चीज लवल भाई।
कितने टाइम बाद पकोड़े खाएंगे? अरे बन गया, अरे बन भी गया, अरे क्या बात है। टेस्ट करके देखो कैसा है, नमक वमक कम तो नहीं रहेगा? जैसे मुझे पता ही लगता होगा। तो फिर थोड़ा तो काफ़ी समय बाद घर पे ऐसा कुछ ऐसा कुछ तलने वाली आइटम बन रही है। ऐसा मेरा शाम से मन कर रहा था कि कुछ खाना है, पर क्या खाना है वो समझ नहीं आ रही थी। इट हैज़ टू बी क्रंची बट नॉट समोसा। समोसे से मैं पक चुका हूँ। आवाज़ मेरी थोड़ी कम है, अगेन सेम रीज़न, सब सो रहे हैं यहाँ पर। तो खा के बताते हैं अभी आपको कैसे बने। ये शेफ खुद ही टेस्ट करते हुए, कैसा है? तो ये हमेशा ब्राउन ब्रेड के साथ बना देना, आज वाइट ब्रेड के साथ अच्छा लग रहा है। ब्राउन ब्रेड के साथ? इससे पहले जब भी बनाया ब्राउन ब्रेड के साथ बनाया। हाँ, अब ये तो वाइट के साथ ही ठीक लगता है। नमक क्या बोल गया? तुमको कहाँ पता चलेगा नमक कम है तो? अच्छा कम लग रहा है। ओके, इट्स ओके। अरे वो होगा काला नमक है क्या? वो ऊपर से मसाला डाल, चाट मसाला क्या डालते हैं? चाट मसाला ही नहीं, बाकी सारा मसाला है। पकौड़े और चाय आ गई है भाई टेबल पे। एक्चुअली आ गए तो थोड़ी देर हो गई। सोचा था मैंने 2 ही खाऊंगा, पर मैं 3 खा चुका हूँ और ये 2 और खा लूँगा। और मुझे अब लग रहा है कि हमारा डिनर भी, एटलीस्ट मेरा तो डिनर भी यही होने वाला है। हाँ जी, साढ़े पुत्र जी उठ गए ने। हाँ, इसको गोदी में लेकर घूमना पड़ रहा है। जब ये बहुत ज़्यादा रोता है तब इससे बातें भी करनी पड़ती है। 1 वे कम्युनिकेशन है ना। हाल चाल पूछने पैंदे है, काके नू की हो गया सी, क्यों रोंदा सी, दूध पीता सी नहीं पीता सी, है ना। इधर उधर दी गल्लां भी दसनियां पैंदियां, ऑफिस दी गल्लां भी दसनियां पैंदियां, सारे अपडेट चाहिए इसको। हियर इज द डिनर, दाल विद घी। शाम को जो इतना लेट लंच किया है उसके बाद अब खाने की एक बार श्रद्धा नहीं है, दाल पी के काम चला लेना है। ये देखिए, ये साहब लोरियां सुन रहे हैं ऑनलाइन। नानी को फोन करके दस दे, चल शाबाश दस दे, हूँ नहीं दस दे कड्डे मोरनी तो मोर मार लेंगे भाई। तो बस आज के सारे कार्यक्रम हो ही चुके हैं, समय भी हो चुका है काफ़ी, सोने वाला समय हो गया है बेसिकली ऑलमोस्ट। तो आई एज्यूम इस व्लॉग को हम यहीं ख़त्म कर देते हैं, क्योंकि आखिरी चीज़ अब हम करने वाले हैं जो हम दूध पियेंगे, वो भी मैंने बता ही दिया एनीवे। सो दैट्स इट, व्लॉग को यहीं पर ख़त्म करेंगे एज यूजुअल। अच्छा लगा हो तो लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें। अच्छा नहीं लगा हो तो शेयर करें, क्योंकि अगर आपको नहीं तो आपके जानने को जरूर पसंद आएगा। होपफुली विल गेट बेटर फ्रॉम हेयर। थोड़ा आई गेस मेरा वो फ्लो भी चला गया है एकदम से, 2-2.5 महीने हो गए। आई डिडंट शूट एनीथिंग और वीडियो नहीं बनाया। शूट थोड़ा भारी वर्ड हो जाता है, शूट क्या, कोई फिल्म की शूटिंग थोड़ी चल रही है। हाँ, एनीवे वीडियो नहीं बनाया था। सो होपफुली बेटर होगा आगे से। सो अभी के लिए ओके, बाय, गुड नाइट, टाटा।